जून 2026 आ चुका है और अगर आप एक हार्डकोर एनिमे फैन हो तो ये 3 शोज आपकी वॉच लिस्ट में जरूर होने चाहिए। सबसे पहले आता है बाकी द इनविंसिबल सैमुराई पार्ट 2, जहां बाकी का सामना होगा जापान के सबसे खतरनाक सैमुराई मुसाशी मियामोतो से, जो एक्शन के शौकीनों के लिए एक ट्रीट है। दूसरा है किल ब्लू, जहां एक लेजेंडरी हिटमैन एक इम्पॉसिबल मिशन पर निकला है और इसका कॉमेडी और एक्शन का मिक्स बहुत यूनिक है। तीसरा है शैंग्री-ला फ्रंटियर सीजन 2, जहां सुनराकू फिर से वर्चुअल रियलिटी के वर्ल्ड में हाई लेवल बॉसेस को डोमिनेट करने के लिए तैयार हैं। तो ये थे जून के टॉप 3 मस्ट वॉच एनिमे टाइटल्स। आपका फेवरेट कौन सा है नीचे कमेंट में जरूर बताना और ऐसे ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।